है ऑफ रोड मॉडिफिकेशन का बादशाह मिस्टर गगन भाटिया। नाम सुना होगा और अगर नहीं सुना तो आज याद रहेगा। इसका काम ही अलग लेवल का है। महिंद्रा थार, बोलेरो, फॉर्च्यूनर सबको बनाता है एकदम तगड़े मॉन्स्टर। ये मॉडिफिकेशंस ड्राइव क्वालिटी भी अपग्रेड करते हैं और ऑफ रोड कैपेबिलिटी तो नेक्स्ट लेवल हो जाती है। अभी रिसेंटली भाई ने सुजुकी जिम्नी को मॉडिफाई किया और अब ये छोटी गाड़ी भी एक्सट्रीम ऑब्स्टेकल्स को आसानी से तोड़ के निकल जाती है। और मॉडिफिकेशन कॉस्ट 10 लाख से ज्यादा, पर जो आउटपुट मिलता है ना भाई, पैसा वसूल से ऊपर। अगर तुझे भी ऐसी बिस्ट बिल्ड करने के स्टोरीज और सुनने हैं तो फॉलो कर ले, वरना मिस करेगा।